हकीकत यही है कि जंग से लेकर खेल के मैदानों तक 57 इस्लामी ममालिक में से सिर्फ एक मुल्क तन तनहा काफों से लड़ता है, जिसे दुनिया वाले पाकिस्तान कहते हैं। हकीकत यही है कि जंग से लेकर खेल के मैदानों तक 57 इस्लामी ममालिक में से सिर्फ एक मुल्क तन तनहा काफों से लड़ता है, जिसे दुनिया वाले पाकिस्तान कहते हैं।